कौन? मोती बाबा। ए? पाल। अरे कहाँ घर परिपाल जी इतना ठंडा में आ गइल? गाजीपुर खिजराबाद। अच्छा हाँ। अच्छा, का बीमारी भइल रहल हो? अरे हमके टाइफाइड बुखार मलेरिया हाँ। खांसी बड़ा परेशान रहनी है बाबा। हम अब जाए वाला रहनी है। कहाँ बा? अरे ऊपर। अरे राम को। हाँ, कोरोना में बाबा एकदम परेशान रहनी है। बाकी माता जी का कृपा भई। साधु भैया रहना वीरेंद्र हम। का नाम होता हो? हमार वीरेंद्र नाम है। हैं? वीरेंद्र यादव। इहे लिया आइलन। हाँ बाबा, ये लिया ही ना कि चला हम माता जी के ले चली। धुआं लगता, हाली हाली बोलो लो, आगे फूकले बने के तहल भाई ठा जालो टेजाड़ा में आइल हाँ बड़लो। बाबा, का करल जा, माता जी का कृपा है बाबा। आ खांसी कितना दिन से आई बुखार रहल ह? खांसिया बुखारवा भैया बाबा साल भर से रह रही है। अच्छा, ये हमारा सही तो का दवाई ले गए है प्रति ऊपर? हाँ, दवाई ले गई बाबा। फकनी हाँ गोली हाँ तेल हाँ। ये तीनों का इस्तेमाल करेंगे बाबा। 1 महीना में हम एकदम आराम हो गए। फिर आपके यहाँ आए दर्शन कर। अच्छा, ये कहने हाँ। कि पहले खड़ा होखता, पहले चल फिर जाओ कि ना तहरा? अरे बाबा, जाए वाला रहनी टोल जाइबे ना करे। बैठा ऊपर अनहार होता है कुहेसावा से बढ़ जा। हाँ। अच्छा, पहले डोलियो न जाओ ना बाबा, एकदम ना। वो तो आदमी इते बाँह पकड़ के टका के लिए ना मोड़ पर से। आ ये घड़ी ड्यूटी करता रहा? हाँ बाबा, ये घड़ी नौकरी करत बाड़ी। बताओ तुम्हारे कह तरह के ऊपर हाँ। जात रहे। ये कालिए में गनु चमत्कार है। हाँ हाँ बाबा, चमत्कार है बाबा। आज तारीख हो गए 3/2/2021। हाँ बाबा, ये काली माई के चमत्कार है। और कहत रह कि केकरा नमूनिया भय रहल? हमार नाती रहनी है बाबा। उनके कई साल से महीने महीने दवाई होत रही है। हाँ। हे पर तक ऊपर। हाँ, माता जी का कृपा आके ले गई दवाई यहाँ से देनी। हलवा टाइप का बनल बा ऊ फकनी गोली अचार हवे। हाँ हाँ हाँ। हाँ। अब उहे बाबा खातनी एकदम आराम है। जाड़ा भर उनके को पैसा के सुई दवाई ना भई। न तो हर साल होत रहल। हर साल होत रहा। चलो, काली माई के चमत्कार हतन। जय जयकार बोलो, काली माई के जय बोलो तो। काली माई की जय, काली माई की जय, काली माई की जय। चलो, इतना सुबेरे सुबेरे तो हम लोग वीडियो बन गई कुल काली माई के चमत्कार है। अरे ठीक।